अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? खैर खैरियत है? तो वैसे ठीक है। अच्छा दोस्तों, ये जो सामने आप देख रहे हैं ये मकई है, मकई की फसल है जी। तो इससे जो है साइलेज जो हमने आपको बनता दिखाया था, तो ये फसल है, इससे जो है यहाँ पंजाब में साइलेज बनाया जाता है। तो ये मकई की फसल है जी। तो आइए हम आपको जो है साइलेज बनता दिखाते हैं कि साइलेज जो है इस मकई की फसल से किस तरह साइलेज बनता है। ठीक है जी। तो दोस्तों, अगर आप अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब करें सर, ताकि हर नए आने वाली वीडियो आपको बआसानी मिल सके। तो चलिए देखते हैं कि साइलेज, इस मकई से साइलेज किस तरह बनता है। इतना लताड़ हुंदा ही, ते पानी देख कितना पानी निकलिया।